हेलो गाइस, आपको डीजे सतीश वीडियो में आपका स्वागत है। तो आज जो हम ये जो है ना यहाँ पे ये छोटा सा स्पीकर इसको साउंड चेंज करेंगे इस वाला मशीन से, जो कि मैंने इसे पूरा चीज़ खोल दिया है। तो चलिए आपको दिखाते हैं साउंड चेंज। तो सबसे पहले इसका तार यहाँ पे जोड़ेंगे। अब यहाँ से स्विच ऑन करते हैं और यहाँ से अब इस वाले फ़ोन से बजाएंगे। तो देख सकते हैं ये वाले फ़ोन से अब ऑन करते हैं। अब बेस को उठाएंगे।